मेरी मम्मी बिल्कुल परेशान हो गई। अरे मुझसे नहीं बल्कि हमारे इस पुराने फ्रिज से जो कि सड़ रहा है, इस वॉशिंग मशीन से जिसमें कपड़े सड़ रहे हैं। और अब अपनी मम्मी को मैं इस तरह परेशान तो नहीं देख सकता, तो आज हम इन्हें सरप्राइज करने वाले हैं, जिसके लिए हम सबसे पहले मॉल आ जाते हैं। फ्रिज वगैरह तो हम ले ही लेंगे। कमेंट में तुम मेरी मम्मी को समझाओ कि फ्रिज के साथ एक PS5 लेना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्रोमा में घुसते हमें काफी सारे फ्रिज देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से ये वाला मुझे देखते ही पसंद आ जाता है। नहीं ये मिरर नहीं है, फ्रिज ही है भाई, बस थोड़ा सा अमीरों वाला है। जब तक ये भैया मेरे मम्मी पापा को फ्रिज के फीचर समझाते हैं, मैं जाकर एक वॉशिंग मशीन, एक चिमनी और मम्मी के लिए गैस स्टोव भी पसंद कर लेता हूं। और अब आखिरी में जो बचा था वो था बस मेरे पापा का अप्रूवल। और पापा ने एक एक चीज को बारीकी से आगे पीछे ऊपर नीचे सभी जगह से और फाइनली सब अप्रूव भी कर दिया। और जब तक ये सभी चीजों के फीचर समझते